रब आप पे आया जिसने धरती आकाश बना तेरे पैरां देवे खला मदद नहीं मैं किसनूं कोई और है ही नहीं जिसे पुकारा जाए अखियां चुकना मैं पहाड़ मदद दाऊद का खुदा ही जिंदा है इब्राहिम इसहाक याकूब का खुदा अखियां चुकना मैं पहाड़ मदद नहीं मैं किसनूं पुकारा तेरा राखा ना कदी उंगलावे तेरे रब नू नीदर भी ना आवे तेरा राखा ना कदी उंगलावे तेरा राखा ना कदी उंगलावे निदर भी ना तेरे रब निदर भी ना इसराइल दिया रखदा होता मदद लाई मैं कोई खामोश ना रहे बल्कि सब हाथ उठाकर कहें अखियां चुकना मैं पहाड़ मदद नहीं मैं किसनूं पुकारा अखियां चुकना मैं पहाड़ मदद नहीं मैं किसनूं पुकारा जब हम ज़बूर भी गाते हैं इसमें भी मसीह की बिशारत देते हैं। नोट करें अभी जो आयत हम गाने लगे हैं जब हम ये गाते हैं तो क्या ये यीशु की इंजील नहीं हम सुना रहे तेरा रब तैनू आपे बचांदा बोले तेरा रब तैनू आपे बचांदा सारी पट्टियां तो तैनू छुड़ांदा सारी बत्तियां तो तैनू मेरा ख्याल है एक बार फिर कहना चाहिए और ऊंची आवाज में कहना चाहिए तेरा रब तैनू आपे बचांदा बगैर शक के कहे तेरा रब तैनू आपे बचांदा सारी बत्तियां तो तैनू छुड़ांदा सारी बत्तियां तो तैनू छुड़ांदा तेरी जिंदड़ी दिया रखदा होता मदद नहीं मैं किसनूं पुकारा तेरी जिंदड़ी दिया रखदा होता मदद नहीं मैं किसनूं पुकारा मिलकर अखियां चुकना मैं पहाड़ मदद नहीं मैं किसनूं पुकारा अपनी जगह पर बैठ जाए खुदावंद आपको बरकत दे इस वक्त इस लम्हे में कलवरी के उस पहाड़ को भी याद रखें जहां से कुमक आई है और ऐसी आई है कि इब्लीस के सारे काम तबाह हो गए आसमान के दरवाजे खुल गए अखियां झुकना मैं मदद लाई मैं किसनूं पुकारा
अखियां झुकना, खुदावन तेरे लोग तेरी प्रस्तिश कर रहे हैं, तेरी दुल्हन। अखियां झुकना मैं बल, मदद नहीं मैं किसनों पुकारा।